ओके सर, स्टार्ट करूँ अपन? ओके हो एफबी लाइव केलं का गौतम? एफबी लाइव एफबी लाइव करतो, एफबी लाइव करतो, तोपर्यंत स्टार्ट होऊन जाईल. झालं का तुम? सर विचारा झालं का? येस, हा मेसेज केलाय. गौतम सर स्टार्ट करू? हो सर, स्टार्ट करा सर. ओके, गुड इवनिंग टू ऑल. टुडे इज द सिक्स्थ डे ऑफ वेबिनार अनलॉक टू लॉकडाउन. आय संजय चौधरी वेलकम टू अवर टुडेज गेस्ट डॉक्टर मंगल तिवारी. I welcome to the our secretary Guruvarya Dr. Pradeep Dhawan sir, management of ACS, and the principal Dr. Seema Hardikar madam. All dignitaries, my colleagues, students, parents, and my friends. Dr. Mangal Tiwari is a medical graduate BMS from Mumbai University. In 1998 she started her own pharma company Krishna Healthcare with four products and brand owner of 14 products and have a range of over 30 products. Some of the products have the honor to be awarded as a National Quality Excellence Awards. She was honored with many recognitions like Lokmat Sakhi Uddojika. Joined a Rotary on 21st May 2015 and was the charter president of Rotary Club of Young Nobody. She has received the personal invitation from the Rotary International President to attend the conventions, received RI presidential citations and maximum district awards in first year 2016-17, and also 5 avenues of service citation in second year, best Inner Wheel President Award in 13-14, organized Nilje Moso, and also the first Nakshatra Bagh in Domboli, second Nakshatra Bagh in Thane, and during on dumping ground in a period of 8-9 months, and now third Nakshatra Bagh in Tripura. Brought in new concepts of the NutriSafe for the three plantations and implemented at 5 schools of Adivasi areas. She was chairperson of the precious project Happy Schools and did visitations of a schools and helped 285 plus underprivileged students to continue their studies. She is also founder director of RMB District 3140 corporates and elected chairperson of this elite international business club for the year 2020-21. She is specialize in indoor plants, decorate plants, and has done the postgraduate diploma in gardening and landscape designing. Also completed the interior designs diploma with distinctions in 2016.
he started grammar creations with his banner in home decor by indoor plants, plant hangers and hanging the plants, area plants, etc. and invited by many NGO to deliver the lectures. I request to Dr. Mangala Tiwari begin to start the session. Over to you, madam. Dr. Mangala Tiwari, madam. Hello. Shall I start? Yes, madam. Yes, ma'am. Namaskar. सर्वात प्रथम आनंद विश्व गुरुकुल जुनियर कॉलेज च्या सगळ्या संस्थापक संस्थापकांचं प्रिंसिपल सीमा हर्डीकर मॅडम, संजय चौधरी सर आणि इतर सर्वजण जे तुमचे शिक्षक प्रोफेसर जे तुमच्या बरोबर आहेत किंवा ह्या वेबिनार साठी ज्यांनी खास मदत केलेली आहे याची इन्व्हॉल्वमेंट आहे त्या सगळ्यांचे खूप खूप अभिनंदन. खूप चांगला कार्यक्रम तुम्ही हातात घेतलेला आहे आणि मला इथे बोलण्याची संधी दिली त्याबद्दल तुमचे मनापासून. माणूस आधी जंगलात राहत होता. जंगलामधून त्याच्या सगळ्या गरजा पूर्ण होत होत्या. अन्न, वस्त्र, निवारा सगळ्याच गरजा पूर्ण होत होत्या आणि त्यामुळे अजूनही माणसाच्या मनात अजूनही हिरवा कोपरा टिकून आहे. आपल्याला एखादं झाड बघितलं, एखादं फुलणारं झाड पाहिलं तर आपल्याला आनंद होतो. सहज कुठेही नजर केली जाता जाता रस्त्यातून आणि एखादं फुललेलं झाड, पळलेलं झाड असं पाहिलं की आपल्याला मनातून आनंद होतो. आपण थोड्या वेळासाठी का होणार तणावापासून मुक्त होतो. म्हणजे मनामध्ये कुठेतरी आपल्या हिरवाही आहे आणि ह्याचाच फायदा माहिती आहे का बिल्डर घेतात. आता तुम्ही जर बघितलं जाहिराती त्याच्यामध्ये असतात निसर्गाच्या सान्निध्यात, नदीच्या किनारी, डोंगराच्या कुशीत तुम्ही या, तिथे आमचे बिल्डिंग्स आहेत, गृहसंकुल आहेत, तुम्ही घ्या आणि आपण तिथे काय करतो पैसे देऊन तिथे घर घेण्याचा प्रयत्न करतो. पण आपल्याला आपल्याला हिरवाई जपायची, हिरवाई आपल्याला हवी आहे, निसर्ग आपल्याला हवाय. पण कसं झालं ना आधी आपली घरं आडवी होती, आडवी आणि आता आपली सगळी घरं झाली आहेत उभी. आधी अंगण होतं, परसदार होतं, बाजूबाजूला झाडं होती पण हळूहळू आपण शहराकडे आलो, औद्योगिकरण वाढलं आणि आपली शांती हरवली. काही अशी खुशनशीब किंवा नशीबवान माणसं आहेत त्यांच्या घराला गच्ची आहे, छोटासा वरांडा आहे पण फार कमी लोक. आता तर अक्षरशः चौकोनामध्ये आपण राहतो. खिडकीतून जे काही आपल्याला बाहेरचं जग दिसतं तेवढंच, ते सुद्धा बघता येत नाही कारण आपण एवढं व्यस्त झालेलं आहे की आपल्याला वेळच नाही. पण लॉकडाऊनमुळे एक झालं, आपण आपल्या घरात राहायला लागलो त्यामुळे नेमकं आपल्याला माहितीये पण सूर्य कुठून उगवतो आणि आपल्या घरात सूर्यप्रकाश खरोखर येतो का आणि येतो तर कुठून येतो, किती वेळ तो असतो आणि ह्याचा उपयोग आपल्याला होणार आहे हे इनडोअर प्लांट्स लावण्यासाठी. आता घरामध्ये आपण इनडोअर प्लांट्स कशी लावू शकतो हा आजचा आपला विषय आहे. कसं झालं की घरातल्या म्हणजे बाहेरच्या बागा हरवल्या, हिरवाई हरवली पण आपल्या मनामध्ये असं आहे की आपल्याला निसर्गाच्या जवळ जायचं. निसर्गाच्या जवळ जायचं तर काय करायचं, तर निसर्गच आपल्या घरात आणायचा. म्हणजे बाहेरची जी बाग आहे तीच आपण आपल्या घरामध्ये आणायची. कशा पद्धतीने ही बाग आणू शकतो तर त्यासाठी आहेत इनडोअर प्लांट्स. इनडोअर प्लांटचं वैशिष्ट्य कसं आहे की ट्रॉपिकल आणि सब ट्रॉपिकल रिजन्स मध्ये वाढणारी झाडं ही इनडोअर प्लांट्स म्हणून वापरली जातात. ट्रॉपिकल झाडं म्हणजे कशी, तर मोठ्या मोठ्या झाडांच्या कॅनोपी खाली वाढणारी जी झाडं आहेत की त्यांना प्रकाश कसा मिळतोय, तर झाडांच्या फांद्यांमधून झिरपत झिरपत खाली येणारा असा प्रकाश म्हणजे डिफ्यूज सनलाईट, इनडायरेक्ट सनलाईट ह्याच्यामध्ये वाढणारी ही झाडं आहेत. हॉट आणि ह्युमिड अशा कंडिशन मध्ये वाढणारी ही झाडं आहेत आणि त्याच्यामुळे ही झाडं आपण घरामध्ये आरामात वाढवू शकतो. आता मी पीपीटी शेअर करते तुमच्या बरोबर, म्हणजे तुम्हाला कल्पना आहे की कशा पद्धतीची झाडं आपल्याला वाढवायची आहेत आणि या इनडोअर प्लांट्सचे फायदे काय आपल्या आयुष्यामध्ये. बघा आपण किती स्वार्थी आहेत. आताही आपण काय विचार करतोय की झाडं लावायची पण कशासाठी, तर माझ्यासाठी, मला हवा शुद्ध मिळेल, मला हिरवाई जपता येईल याच्यासाठी. पण आणखी एक पॉइंट आहे
जो मी तुम्हाला नंतर क्लियर करेन की का गरज आहे इंडोर प्लांट्स लावायची. नाही होते स्क्रीन शेअर डिसेबल करा ना प्लीज. इनेबल करा ना. कुछ लोगों का कहना है कि हिंदी में मैं बात करूं, मैं कोशिश करती हूँ हिंदी में बात करने की, लेकिन जितनी अच्छी मैं मराठी बोल सकती हूँ उतनी हिंदी मैं अच्छी नहीं बोल सकती. मतलब अपने दिल की बात बताने के लिए मातृभाषा जितनी अच्छी होती है उतनी और भाषा में हम लैंग्वेज में बात नहीं कर सकते. मैं कोशिश करती हूँ. एक तो जूम मीटिंग में बात करने में क्या होता है ना, ऐसे लगता है कि मैं अकेले बोल रही हूँ, एक दो चेहरे मुझे दिख रहे, लेकिन जब सामने सामने बात करते हैं तो जो मजा आता है वो जूम मीटिंग में नहीं है. फिर भी लॉकडाउन की इस कंडीशन में इतने भी चेहरे दिखने को मिल रहे, बात करने को मिल रहा है और बहुत खुशी की बात है. मेरे काफी सारे आरएमबीएंस रोटेरियन दोस्त जो है वो यहाँ पे ज्वाइन हुए आपके मीटिंग के लिए, तो एक तरह से अच्छा है कि आपके संस्था के बारे में भी वो जान सकेंगे कि आपकी संस्था कितनी अच्छी तरह से काम कर सकते हैं. आप जानते हैं कि रोटेरियन भी कितनी मदद करते हैं अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट के लिए, तो मुझे लगता है कि आगे चलकर इसका फायदा हम सबको ही होगा. तो फिर आते हम इंडोर प्लांट्स की तरफ. इंडोर प्लांट्स यानी घर के चार दीवारी के अंदर जो आप प्लांट्स लगा सकते हैं, वो टेरेस पे भी आप लगा सकते हैं, बालकनी में भी आप लगा सकते हैं, लेकिन खास करके आज जो मैं बात करने वाली हूँ वो चार दीवारी के अंदर हम कैसे पेड़ लगा सकते हैं. आप अपने घर में लगा सकते हैं, ऑफिस में लगा सकते हैं, स्कूल और कॉलेजेस में भी लगा सकते हैं, जो अपने क्लासरूम्स है वहां पे भी लगा सकते हैं. वहां इंडोर क्यों लगाना है, उसका कारण क्या है, क्या फायदे होते हैं? तो एक तो है डेकोरेटिव पर्पस. हमें सभी अच्छा लगता है अपना घर सजाना, सबको ही अच्छा लगता है. हम अच्छे अच्छे इंटीरियर को बुलाते हैं, डिजाइनर्स को घर बनवाते हैं, फर्नीचर बनवा के लेते हैं, क्योंकि हम चाहते हैं कि अपना घर सुंदर दिखे. तो स्टैचूज लगाते हैं, फोटो फ्रेम्स लगाते हैं. तो जहां पे स्टैचू लगाते हैं उसी जगह पे अगर हम पौधा लगाते हैं, फोटो फ्रेम की जगह हम हैंगिंग बास्केट लगाते हैं या वॉल माउंटेड प्लांटर लगाते हैं, उसमें अगर पेड़ लगाते हैं तो हमें ज्यादा खुशी होती है, क्योंकि फर्नीचर जो है वो चेंज होता नहीं, जैसे उसकी आकार है उसी तरह के वो रहता है. ज्यादातर क्या करते हैं हम लोग, कंडा लाते हैं तो थोड़ा बहुत यहाँ वहां घुमा लेते हैं सोफा, बस उससे ज्यादा कुछ कर नहीं सकते. लेकिन पेड़ ही ऐसी चीज है जो जिंदा है, जो हर रोज बढ़ती है. कभी उसमें फूल खिलता है, कभी एक हाथ पत्ता उसमें आता है, पत्ता बड़ा हो जाता है, तो उसमें कुछ हलचल होती है. और जब ऐसी कोई हलचल होती है जिसमें जिंदा दिली है तो हमें ज्यादा अच्छा लगता है, हम उससे कनेक्ट होते हैं. तो ये इसका फायदा एक है. एकदम छोटा सा अगर हॉल के अंदर आपके पास टीपॉय है, टीपॉय के ऊपर आपने छोटा सा भी एक पेड़ लगाया और उसकी तरफ देखा तो आपको बहुत अच्छा लगता है. कहीं बाहर से थक हार के हम आते हैं, आजकल तो पोल्यूशन बहुत जाता है, पोल्यूशन की वजह से वैसे ही हम कंटाले रहते हैं. जब घर में आते हैं और अपनी नजर उसकी तरफ जाती है तो हम बहुत खुश हो जाते हैं, उसको देखकर तनाव से मुक्त हो जाते हैं, टेंशन फ्री हो जाते हैं. जब पेड़ के लिए हम समय निकालते हैं, उसको फर्टिलाइज करना है, पानी देना है, उसके पॉट रिपोर्ट करना है, ऐसे बहुत सारी चीजें उसमें होती रहती है, करनी पड़ती है, समय देना पड़ता है. तो जब ये हम करते हैं तो हमें बहुत अच्छा लगता है, मेंटली भी हम लोग बहुत अच्छा फील करते हैं. खास करके जो सीनियर सिटीजन है, जो छोटे बच्चे हैं, उनको बहुत खुशी होती है क्योंकि उनका समय नहीं जाता. तो यहाँ पे अगर वो समय देते हैं तो उनके हेल्थ के लिए भी वो बहुत कारगर साबित होता है. दूसरा उसका एक फायदा है कि जो आजकल बहुत ज्यादा व्हाट्सएप पे मैसेज आते हैं, पेड़ लगाओ घर में ऑक्सीजन मिले, सही बात है कि पेड़ जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड जो है उसको लेते हैं और ऑक्सीजन बाहर. तो इस तरह से कार्बन डाइऑक्साइड निकालना ये भी काम होता है, एयर पोल्यूशन कम हो जाता है, एयर अच्छी हो जाती है. दूसरी इसमें बात है
की टू रिड्यूस इनडोर एयर पोल्युशन बाय एब्सॉर्बिंग वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड्स लाइक बेंजीन एंड फॉर्मल्डिहाइड। ये ऐसे कई कुछ कंपाउंड्स है जो अपने घर में, खास करके ऑफिस में, घर में जहां पे एयर सर्कुलेशन कम होता है, क्योंकि बहुत समय तक खिड़कियां बंद रहती है ऑफिस में, तो आजकल क्लास केबिन होने की वजह से उतना एयर सर्कुलेशन होता नहीं, तो यहाँ पे जो गैसेस तैयार होती है वो गैसेस बाहर जा नहीं सकती, जो VOC है वो बाहर नहीं जा सकती, और इसके वजह से इंडोर एयर पोल्यूशन बहुत ज्यादा। तो डॉक्टर बिल करके एक थे, तो उन्होंने संशोधन किया, उन्होंने एक चेम्बर बनाया, बंद चेम्बर, और उसमें गैसेस जो है वो रिलीज किए और इंडोर प्लांट्स वहां पे रखे। तो उनको ये ध्यान में आया कि इंडोर प्लांट्स रखने के बाद वो एयर में से जो VOC है, मतलब वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड्स है, वो धीरे धीरे कम हो रहे, 50-75% इतनी उसमें कमी आ गई है। तो उसी का आधार लेते हुए बाद में नासा ने 1989 में एक लिस्ट पब्लिश की थी कि जहां में एयर प्यूरिफाई करने वाले कौन कौन से प्लांट्स हैं, इंडोर प्लांट्स। मैं बाद में बताऊंगी इसमें से कुछ प्लांट्स आपको जो आप लगा सकते हैं आपके घर पे। तो इस तरह से काम उस पर हुआ था। दूसरा फायदा ऐसा है कि नॉइस पॉल्यूशन कम करने में भी काफी हद तक इंडोर प्लांट्स आपको मदद करते हैं, खास करके ऑफिसेस में जहां पे बहुत ज्यादा आवाज है। अभी पेड़ लगाने के लिए हमें कैसे रहता है ना, अभी सोचा मैंने कि इंडोर प्लांट्स लगाने हैं क्योंकि मुझे एयर पोल्यूशन नहीं चाहिए, ऑक्सीजन बहुत चाहिए। मतलब मैं बहुत बार नर्सरी में जाती हूँ तो लोग वहां पे आते हैं, ऑक्सीजन ज्यादा देने वाले 24 घंटे ऑक्सीजन देने वाले कौन से प्लांट्स हैं, वो मुझे चाहिए। तो नर्सरी में जाने के बाद क्या होता है कि हम देखते हैं ये पौधा चाहिए, वो पौधा चाहिए, वो पौधा चाहिए, सब पौधे हमें लगते अच्छे लगते हैं और हम बहुत सारे पौधे घर पे लेकर आ जाते, घर पे लेके तो आ जाते, बाद में ध्यान में आता है कि ये पौधे लगाए कहाँ, जगह तो इतनी है नहीं। तो इसीलिए जब आप सोचते हैं कि आपको इंडोर प्लांट्स लगाना है तो उसके लिए कुछ बेसिक रिक्वायरमेंट्स आपको ध्यान में रखनी चाहिए। उसमें से सबसे पहले है सनलाइट। सनलाइट कैसा होना चाहिए, कितनी होनी चाहिए? तो सनलाइट के लिए हम एक कर सकते हैं, मतलब डायरेक्ट सनलाइट तो बहुत कम है कि अपने घर में आता है, और ये जो पेड़ है मैंने पहले कहा कि ट्रॉपिकल सब ट्रॉपिकल रीजन से आने वाले हॉट और ह्यूमिड कंडीशन में बनने वाले पेड़ है, तो इनके लिए इनडायरेक्ट डिफ्यूज लाइट काफी होती है। तो हम सोचेंगे कि कैसे गिनूं कि मेरे घर पे ज्यादा लाइट कहाँ है, कम कहाँ है, मध्यम कहाँ या मीडियम लाइट कहाँ है। तो उसके लिए एक सिंपल क्राइटेरिया है कि जहां पे बैठ के अब बिना स्ट्रेस लिए कोई भी किताब पढ़ सकते हैं, तो वो जो लाइट है वहां की जो लाइट है वो मीडियम लाइट है। उससे कम अगर लाइट है, मतलब मीडियम से अगर कम है, जहां पे पढ़ते समय हमारे आप पे स्ट्रेस आ रही है तो वो कम है, और मीडियम से अगर ज्यादा है तो वो ज्यादा है, मतलब प्रखर जिसको आप बोल सकते हैं, उस तरह की लाइट है, ब्राइट लाइट है। मतलब तीन तरह की लाइट हुई, एक ब्राइट इनडायरेक्ट लाइट, एक मीडियम इनडायरेक्ट लाइट और एक हुई लो इनडायरेक्ट लाइट। तो तीन ही तरह की लाइट में पेड़ बढ़ सकते हैं। और सनलाइट कितनी चाहिए, 6-8 घंटे की सनलाइट अधिकतर प्लांट्स के लिए लगती है, क्योंकि हम जो पेड़ बढ़ाने वाले हैं फॉलिएज प्लांट्स है, फॉलिएज प्लांट्स मतलब जिसमें पानों का सौंदर्य, फिर पानों का आकार हो, उनका कलर हो, उनका टेक्सचर हो, कुछ पत्ते जो रहते हैं वो हरे रहते हैं, कुछ कलरफुल रहते हैं, किसी के ऊपर कलरफुल डॉट्स रहते हैं, स्ट्रिप्स रहते हैं, तो इस तरह के जो प्लांट्स रहते हैं उनको 6-8 घंटे की सनलाइट लगती है। अगर हम फूलों के लगाने चाहेंगे तो उसके लिए 8-12 घंटे की सनलाइट लगते है, लेकिन अधिकतर घर में हम फॉलिएज प्लांट्स मतलब जिसमें पानों का सौंदर्य, इस तरह के पेड़ लगाते हैं। अब ये बात हुई सनलाइट की, उसके बाद आते हम मॉइस्चर के ऊपर। हमारे दिमाग में शुरू से एक बात रहती है कि हम देखते हैं
की पानी कैसे डालते, मग लिया पानी डाल दिया, क्योंकि हमारे दिमाग में धारणा बैठी हुई कि पेड़ों को पानी चाहिए। पेड़ों को पानी नहीं चाहिए, उनको मॉइस्चर चाहिए। उनकी जो मिट्टी है, जो सॉइल मिक्सचर है जिसमें वो पेड़ बढ़ रहे, उसमें गीलापन, मॉइस्चर, नमी होनी जरूरी है, जिसकी वजह से जो रूट्स है वो अपने न्यूट्रिएंट्स उसमें से ले सकते हैं। जब हम बहुत ज्यादा पानी पेड़ में डाल देते हैं, मतलब उस चीज को कहते हैं ओवर वाटरिंग, जब हम ओवर वाटरिंग करते हैं तो पानी रूट्स के पास जम जाता है, वो सांस नहीं ले पाते। जो रूट्स होती है उनको भी सांस लेने की जरूरत होती है, जैसे हमें होती है, जैसे पेड़ को होती है, वैसे रूट्स को भी, जड़ों को भी सांस लेने की जरूरत होती है। उनकी काफी सारी क्रियाएं जो है वो श्वास लेना छोड़ने के हिसाब से चलती रहती है, तो सांस ले नहीं ले पाते और रूट्स जो है रॉट हो जाते, सड़ जाते और पेड़ मर जाता है। दूसरा होता है अंडर वाटरिंग, मतलब जितनी जरूरत है उससे कम पानी हम पेड़ों में देते। एक बार आप अंडर वाटर करेंगे, मतलब पेड़ों को कम पानी डालेंगे तो भी चल सकता है, लेकिन जब आप ओवर वाटरिंग करते तब ज्यादा नुकसान देते। पेड़ आपको बताते हैं कि उसको पानी की जरूरत कब है, उसको मॉइस्चर की जरूरत कब है, जब पत्ते एकदम मुरझाए हुए दिखते हैं, पेड़ मुरझाया हुआ दिखता है, खुश नहीं दिखता, तो आप समझ जाते हैं कि पेड़ को पानी की जरूरत है। अब पानी देते समय या मॉइस्चर रिटेन करते समय ये भी ध्यान रखना है कि आपने किस तरह का पौधा लगाया। सपोज आपने सेक्युलेंट्स लगाया है, सेक्युलेंट्स मतलब जिसके स्टेम में और लीव्स में पानी रहता है या मोटापन रहता है, तो उसको सेक्युलेंट्स कहते हैं। या कैक्टा है, मतलब न्यूडुंग जिसको मराठी में बोलते हैं, कैक्टस टाइप के जो प्लांट्स होते हैं उनकी पानी की जरूरत बहुत कम होती है, अगर आप उसमें चांदा पानी डालेंगे तो मर जाएंगे। और उसके बावजूद बाकी जो पेड़ है, जैसे फिलोडेंड्रॉन है, पोथोस है, खास करके फर्न्स है, मतलब नेचे फर्न्स टाइप के जो है प्लांट्स, उनमें मॉइस्चर की ज्यादा जरूरत है। तो हमने कौन सा किस तरह का पेड़ लगाया हुआ है, कौन से पॉट में लगाया हुआ है, पोरस पॉट है कि नॉन पोरस पॉट है, और सीजन कौन सा है, समर सीजन है, रेनी सीजन है, ये सब बातों को देखते हुए, आपके घर का टेम्परेचर कैसा है, ह्यूमिडिटी कितनी है, इस सब बातों का ध्यान रखते हुए आपको पेड़ में मॉइस्चर रिटेन करना है। अब ये सुनने के बाद ऐसे लगता है कि बाप रे, ये बहुत ही तकलीफ का काम है, मुझे जमेगा कि नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, सबको आता है। जब हम पेड़ लगाते तो धीरे धीरे उसके साथ रहते रहते हमें अंदाज आ जाता है कि पेड़ के लिए कितना पानी, कितना मॉइस्चर जरूरी है। जैसे अभी हम लोग भी लगाते, हमसे भी पेड़ मर जाते, क्योंकि आखिर तो वो जिंदा है, सजीव है, सजीव है तो मृत्यु है, कभी हमसे भी गलतियां हो जाती है या उसका लाइफ स्पैन खत्म हो जाता है तो वो मर जाता है। तो अगर आपके पेड़ मर भी जाते हैं तो डरने की बात नहीं है, हम सोचते कि मेरा ब्लैक थंब है, ग्रीन थंब नहीं है, इसलिए मेरे पेड़ मर जाते हैं, तो ऐसी बात नहीं है। कुछ कुछ गलतियां होती है, जब हम करते रहते हैं, सीखते रहते हैं, तो कुछ गलतियां होती है और बाद में हम उसके बारे में जान जाते हैं और बहुत अच्छी तरह से हम अपने घर में बाग जो है वो खिला सकते। बाद में बात आती है टेम्परेचर। लकीली हम रहते हैं भारत में, हम खुश नसीब है कि हमारे यहाँ का टेम्परेचर इंडोर प्लांट्स के लिए बहुत ज्यादा अच्छा है, क्योंकि उनके लिए 15 से 25 डिग्री सेल्सियस इतना टेम्परेचर लगता है और रात के समय 10 डिग्री सेल्सियस से नीचे नहीं होना चाहिए। तो इतना टेम्परेचर तो हमारे यहाँ पे हमेशा ही रहता है और हम उसको मेंटेन भी कर सकते हैं। फिर बात आती है ह्यूमिडिटी, इसको कंट्रोल करना थोड़ा डिफिकल्ट होता है हमारे लिए, क्योंकि ह्यूमिडिटी या टेम्परेचर के ऊपर डिपेंड होती है। जो प्लांट्स अपने घर पे आते हैं उनके लिए 80% इतनी रिलेटिव ह्यूमिडिटी बहुत अच्छी होती है, लेकिन इतनी ह्यूमिडिटी हम दे नहीं सकते उनको, तो 40 से लेके 50% की ह्यूमिडिटी भी अगर रहेगी, मतलब आर्द्रता, ह्यूमिडिटी मस जो एटमॉस्फेयर है, जो एयर है उसके अंदर वाटर वेपर का प्रमाण कितना है उसको कहते हैं ह्यूमिडिटी, आर्द्रता जिसको कहते हैं, तो 50 to 60% इतनी भी अगर रहेगी तो भी हमारा काम, मतलब पेड़ उसमें बढ़ सकते हैं। अगर ह्यूमिडिटी लेवल कम होती है तो हम कैसे जानेंगे, तो जो पेड़ है, पेड़ के जो पत्ते हैं उनकी टिप्स जो है वो ब्राउन हो जाते हैं, तो हमें समझते हैं कि इसकी ह्यूमिडिटी कम हो रही है, इसके लिए कुछ करना चाहिए। तो हम क्या कर सकते हैं, तो एक स्प्रे में पानी लेके आप उसके ऊपर स्प्रे कर सकते हैं।
टैप वॉटर आप यूज कर सकते हैं उसके लिए, या ट्रे लेके ट्रे के अंदर पेबल्स रखने हैं, पेबल्स के ऊपर पानी डालना है। पानी इतना नहीं होना चाहिए कि पेबल्स के ऊपर आए, पेबल्स आधे डूबे उतना पानी डाल के उसके ऊपर अपने जो पॉट्स है उसको रखना है। पॉट्स पानी के अंदर नहीं होने चाहिए, नहीं तो नीचे से पानी जाके पेड़ खराब हो जाएंगे, क्योंकि वो बहुत गीले हो जाएंगे, मिट्टी बहुत गीली हो जाएगी। तो ये इस तरह से ह्यूमिडिटी ट्रे तैयार करके भी आप ह्यूमिडिटी मेंटेन कर सकते हैं। तीसरी बात यह है कि तीन चार पेड़ एक साथ अगर आप रहते तो माइक्रो इन्वायरमेंट तैयार हो जाता है, क्योंकि पेड़ जो है वो वाटर वेपर छोड़ते हैं, तो आजू बाजू में जहां पे वो पेड़ रहते वहां पे माइक्रो इन्वायरमेंट तैयार हो जाता है। तो तीन चार पेड़ का ग्रुप बनाकर आप ह्यूमिडिटी मेंटेन कर सकते हैं। अभी बात आती है सॉइल को। जब इंडोर प्लांट्स लगाते हैं तो खास करके सॉइल का ध्यान रखना बहुत जरूरी है। सॉइल मतलब गार्डन सॉइल लाए और उसमें पेड़ लगाए, ऐसे यहाँ पे नहीं होता। ऐसा नहीं कि पेड़ बढ़ते नहीं, लेकिन जिस तरह से बढ़ने चाहिए, जिस तरह से वो दिखने चाहिए, जिस तरह से उनकी ग्रोथ होनी चाहिए, उस तरह से वो होती नहीं। तो सॉइल लगाते, सॉइल कैसी होनी चाहिए उसके बारे में मैं बाद में आती हूँ कि क्या क्या उसमें होना चाहिए, कौन कौन से पॉटिंग मिक्स है उसके एक पीपीटी में है, आप अगर चाहते हैं तो उसका फोटो ले सकते हैं, जिसके जिसकी वजह से आपके पास वो चीजें रह जाए। सॉइल क्यों जरूरी, सॉइल क्या देती है, किस तरह से होनी चाहिए। ऐसी सॉइल होनी चाहिए कि जिसमें न्यूट्रिएंट्स, जैसे हमारे लिए विटामिन्स जरूरी है, न्यूट्रिएंट्स जरूरी है, ऐसे पेड़ के लिए भी न्यूट्रिएंट्स जरूरी। दूसरी बात है सपोर्ट। अगर बहुत ज्यादा सॉइल, जिसको क्या बोलते हैं, बहुत घुसभूषित, तो हिंदी क्या बोलते हैं मुझे पता नहीं, बहुत ज्यादा लूज, क्या होगा कि रूट्स जो है उसको पकड़ नहीं पाए, सपोर्ट नहीं मिलेगा रूट्स को। सपोर्ट भी मिले उसमें से ड्रेनेज, मतलब जब हम पानी डालते हैं तो एडिक्वेट ड्रेनेज होना चाहिए, पानी उसमें रुकना नहीं चाहिए, जितना जरूरी उतना रुके और बाकी का एक्स्ट्रा पानी है वो बाहर निकल जाए, और प्रॉपर एरेशन उसमें होना चाहिए, मतलब उसमें हवा आती जाती रहे, इस तरह के सॉइल होनी चाहिए। सॉइल यूज करते समय गार्डन सॉइल यूज नहीं करते, उसमें कोकोपीट, कोकोपीट मतलब जो नारियल होते हैं, नारियल के ऊपर का जो हिस्सा होता है उसको हम घसेंगे तो बारीक बारीक ऐसे हस्क गिरती है, उसी को कॉम्प्रेस करके बाजार में ब्लॉक्स मिलते हैं कोकोपीट। कोकोपीट यूज करने के पहले उसको पानी में भिगाया जाता है, अब जब हम भिगाते हैं तो वो दुगना हो जाता है, उसके बाद उसका पानी निचोड़ के निकाल देना है और फिर उसको यूज करना। कोकोपीट की वजह से जो कुंडिया जो होती है, जो पॉट्स होते हैं, वो बहुत लाइट वेट हो जाते हैं, हेवी, जैसे हम अगर उसमें मिट्टी भरेंगे तो कुंडी बहुत हेवी हो जाती है, लेकिन अगर कोकोपीट यूज करते हैं तो कुंडी बहुत लाइट वेट हो जाती है, और उसमें से पानी भी जो है वो जितना चाहिए उतना पकड़ के रहती है, बाकी का छोड़ते हैं, इसलिए कोकोपीट अच्छा पड़ता है। लेकिन कोकोपीट का खुद का कुछ उसमें न्यूट्रिएंट्स नहीं होते, तो न्यूट्रिएंट्स अपने को उसमें डालने, तो एक हुई अपनी गार्डन सॉइल जो हमेशा हम यूज करते हैं, दूसरा हुआ कोकोपीट। उसके बाद आता है परलाइट। परलाइट मतलब व्हाइट क्रिस्टल्स होते हैं, जो वोल्गैनो होता है, वोल्गैनो में से निकले हुए वो होल्ड करते हैं, बाकी पानी जो है उसमें से निकल जाता है, और इसकी वजह से ड्रेनेज अच्छा होता है, एडिक्वेट ड्रेनेज के लिए वो बहुत अच्छा काम करता है। और दूसरा एरेशन, मतलब प्रॉपर ड्रेनेज एंड एरेशन, ये दो काम वर्मिकुलाइट से होते हैं, सॉरी परलाइट से होते हैं। दूसरा है वर्मिकुलाइट। वर्मिकुलाइट ब्राउन कलर का रहता है, उसी तरह से वोल्गैनो में से ही निकला हुआ एक मटेरियल है, लेकिन इसमें जो वाटर रिटेंशन की जो कैपेसिटी है वो उसमें ज्यादा है वर्मिकुलाइट परलाइट्स की अपेक्षा, और एरेशन का काम भी वो करता है। जहां पे जैसे कैक्टस, सेटुलेंट्स, ये हमें लगाने, तब हम उसमें परलाइट यूज करते हैं, क्योंकि उसकी ड्रेनेज की पावर जो है, एरेशन की पावर जो है, वो वर्मिकुलाइट से ज्यादा है। बाद में आते हैं फर्टिलाइजर। अधिकतर इंडोर प्लांट्स में हम ऑर्गेनिक
फर्टिलाइजर का उपयोग करें तो ज्यादा बेहतर। जब हम नर्सरी से पॉट लेके आते, प्लांट लेके आते, तो उसमें ऑलरेडी सब फर्टिलाइजर, सॉइल मिक्स सब रहता है। इसकी वजह से 3-4 महीने तक हमें फर्टिलाइजर देने की जरूरत नहीं पड़ती, उसके बाद हमें फर्टिलाइजर देने की जरूरत पड़ती है। लेकिन फर्टिलाइजर देते समय ये ध्यान रखना चाहिए कि मौसम कौन सा है। जैसे ठंडी का मौसम है तो यहाँ पे प्लांट्स की ग्रोथ ज्यादा नहीं होती, तो वहां उस समय आपको फर्टिलाइजर देने की ज्यादा जरूरत नहीं पड़ती। दूसरी बात यह है कि फर्टिलाइजर देते समय ये देखना चाहिए कि मिट्टी जो है मॉइस्ट है कि नहीं। अगर एकदम ड्राई मिट्टी है, ड्राई सॉइल है, तो उसमें फर्टिलाइजर देना नहीं चाहिए, क्योंकि अगर उसमें फर्टिलाइजर देता है तो वो जो रूट्स है उसको हानि पहुंचाता है, पेड़ मरने की संभावना ज्यादा बढ़ती है। तो पहले तो मिट्टी गीली होनी चाहिए, उसके बाद साइड से जो ऊपर का लेयर जो है मिट्टी का उसको धीरे धीरे उकेरना चाहिए। उकेरने के बाद उसमें जो अपना ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर है उसको डाल के उसकी अच्छी तरह से गुड़ाई करके, मतलब उसको मिक्स करके, फिर से उसको बहुत सारा पानी देना है, जिससे जो नीचे से होल रहते हैं पॉट को उसमें से पानी बह जाए, इतना पानी उसको देना चाहिए। तो ये फर्टिलाइजर देने की पद्धति। अभी आप कंपोस्ट दे सकते हैं, वर्मी कंपोस्ट आता है, लीफ कंपोस्ट आता है, फिर फिश इमल्शन आते हैं, बोन मिल आते हैं, अलग अलग तरह के फर्टिलाइजर बाजार में उपलब्ध है। दूसरी फर्टिलाइजर के टैबलेट्स या स्टिक्स भी बाजार में मिलती है, जो आप अगर पॉट में अगर लगा देते हैं उसपे पॉकेट के ऊपर लिखा रहता है कि आपको कितनी स्टिक्स या कितनी फर्टिलाइजर टैबलेट किस पॉट के लिए यूज करनी है, उस हिसाब से आप उसको यूज कर सकते हैं। वो स्लो रिलीज फर्टिलाइजर होता है, आप एक बार डालते हैं, जैसे आप पानी देते हैं उसमें से धीरे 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 न्यूट्रिएंट्स पेड़ को मिलते रहते हैं। इससे काम आपका कम हो जाता है, क्योंकि आपके पास वक्त की वैसे भी कमी है। उसके बाद आते पेड़ के ऊपर। पेड़ खरीदने हम जाते हैं, पहले ही मैंने बताया था कि नर्सरी में जाने के बाद सब पेड़ हमें अच्छे लगते हैं तो सब उठा के घर पे नहीं लेके आना। पहले हमें देखना है कि अपने घर में लाइट, टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी कितनी है और हम कितना वक्त दे पाते हैं, क्योंकि आपको पेड़ के लिए वक्त देना पड़ता है, हम कितना वक्त दे पाते हैं, उस हिसाब से आपकी जगह के हिसाब से आप पेड़ खरीद के लेते हैं। पेड़ लाते समय ये ध्यान रखना चाहिए कि पेड़ हेल्दी होना चाहिए, तो पेड़ को चेक करें, उसके जो पत्ते होते हैं उसको उलट कर देखें। अधिकतर जो कीड़े जो रहते हैं, एफिड्स है या मीली बग्स है या माइट्स है, ये सब पेड़ पत्ते के पीछे की तरफ लगे हुए रहते हैं। ऊपर से पत्ता आपको अच्छा दिखता है, पहले पत्ता पलट के देखें, पेड़ को अच्छी तरह से जांचें कि इसमें कोई फंगस तो नहीं है, पेड़ हेल्दी है, अच्छा दिख रहा है, उसकी रूट सिस्टम अच्छी है। रूट सिस्टम देखने के लिए पेड़ आप हिला के देखें, और अगर पेड़ अगर फिक्स है उस अगर पॉट है तो पॉट में या जो प्लास्टिक की बैग्स रहती है उसमें अगर हिल डुल नहीं रहा है, अच्छी तरह से उसमें लगा हुआ है, तो आप उसको लेके आ सकते। बाद में आता है पॉट टाइप्स एंड साइज। ये दो तरह के पॉट है, एक पोरस एंड नॉन पोरस। पोरस मतलब सचित्र, जो टेराकोटा या पहले जो मिट्टी की कुंडी आती थी वो जो थी वो पोरस होती है। अभी घर में हम अधिकतर टेराकोटा की कुंडी नहीं इस्तेमाल करते, क्योंकि भी इसको गेरू लगाना, कलर करना, या बहुत बार उसमें से पानी देते तो उसके टुकड़े टुकड़े गिरना, इससे कुछ समस्या उसमें होती। लेकिन अगर कुछ लोग मैनेज कर सकते हैं उसको, अगर संभाल सकते तो सबसे बेस्ट टेराकोटा पॉट्स है। आजकल बहुत सारे डिजाइन्स में, साइजेस में वो अवेलेबल है। उसके आती है नॉन पोरस, जो मेटल से बनी होती है, प्लास्टिक से बनी होती है, इस तरह की। नॉन पोरस में पानी का ध्यान रखना बहुत जरूरी होता है, क्योंकि वो पोरस नहीं होने की वजह से अगर हम उसमें पानी, बहुत ज्यादा पानी देते हैं तो पेड़ खराब हो जाता है। उसे पानी बहुत ही संभाल के उसमें देना चाहिए, अगर ज्यादा उसमें मॉइस्चर हो जाता है तो पेड़ मर जाता है। दूसरे की साइज आप कैसे, अगर आपका पेड़ छोटा है और बहुत ज्यादा पॉट, बड़ा पॉट आपने लिया, तो क्या होगा, उसमें सॉइल मिक्सचर का प्रमाण ज्यादा होगा। जितना ज्यादा सॉइल उसमें, जितनी ज्यादा सॉइल उसमें, उतने ज्यादा डिसीजेस होने के चांसेस उसमें बहुत ज्यादा हो जाते हैं। फंगल डिसीज है, बैक्टीरियल डिसीज है, वो होने के चांसेस ज्यादा हो जाते हैं। इसलिए अगर छोटा पॉट है, छोटा प्लांट है तो छोटा पॉट, अगर आपका पेड़ बड़ा है तो पॉट भी बड़ा होना चाहिए। अगर पेड़ बड़ा है पॉट छोटा ऐसा आपने लिया तो क्या होगा, उसकी ग्रोथ अच्छे से नहीं होगी, रूट जो है बॉन्ड हो जाएंगे,
सब जड़े जो है वो एक दूसरे में अटक जाएंगी और बढ़ेंगी। तो ये कुछ चीजें पॉट के बारे में। सबसे बेहतर ये है कि नर्सरी पॉट्स, मतलब जो काले कलर के पॉट्स आप देखते हैं नर्सरीज में रहते हैं, या अगर आप रस्ते के बाहर देखते जो रोड साइड पे लगे रहते हैं उनके पास भी ब्लैक पॉट्स होते हैं, ब्लैक ब्राउन कलर के भी होते हैं, उसमें बहुत सारे छेद होते हैं। तो आप नर्सरी पॉट्स में अगर प्लांट लगाते और बाद में वो नर्सरी पॉट डेकोरेटिव पॉट में रखते तो ज्यादा बढ़िया है, क्योंकि आपको फिर वो आसानी से आप निकाल सकते हैं, उसमें फर्टिलाइजर डाल सकते हैं, आपको रिपोर्टिंग करना है तो भी आप अच्छी तरह से कर सकते हैं, आपको उसमें पेस्ट है कि नहीं वो देखना है तो वो भी देख सकते हैं, ज्यादा इजी होता है। लेकिन डेकोरेटिव पॉट्स में रखते समय एक ध्यान रखना है कि डेकोरेटिव पॉट्स में रखते समय इस तरह के पेबल्स आते हैं जो एक्वेरियम, दिख रहा है आपको एक्वेरियम में जो डाले जाते हैं ना, उस तरह के पेबल्स आपको नर्सरी में मिल जाएंगे, वो पेबल्स वहां पे डाल के फिर आपको उस पे नर्सरी पॉट। क्यों? क्योंकि जब आप पानी देते हैं तो एक्सेस पानी जो है वो बह के वहां पे चला जाएगा और मतलब जो पॉट है वो पानी के अंदर डूबा नहीं रहेगा, जिससे पेड़ खराब नहीं। एक ध्यान रखना। दूसरा, पॉट खरीदी करते समय जो भी पेड़ हमें लगाना है पॉट में उसमें होल्स है कि नहीं ये देखना बहुत जरूरी, क्योंकि ड्रेनेज अच्छे तक होना अच्छी तरह से होना चाहिए, पानी रुकना नहीं चाहिए, इसीलिए पॉट्स में होल्स होना बहुत जरूरी है। एकदम छोटे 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 होल होंगे तो नहीं चलेगा, जिस हिसाब से पॉट है, जो हिसाब से पॉट की साइज है उस हिसाब से उसमें छेद होना भी जरूरी है। नर्सरी पॉट में तो होते ही है तो उसमें उतनी दिक्कतें नहीं आती, लेकिन जब हम प्लास्टिक पॉट्स या मेटल पॉट्स खरीदते हैं तो उसमें दिक्कतें आती कि उसमें होल्स होते नहीं। तो मैंने जो तरीका बताया कि उसके अंदर नर्सरी पॉट रख के आप डेकोरेटिव पॉट्स रखो तो ज्यादा बढ़िया साबित होगा। एरिया की बात तो अपनी हो गई और समय की बात हुई, तो आगे चलते हैं। ये भी बात हो गई कि प्लांट्स लाते समय किस किस चीजों का ध्यान रखना चाहिए। एक तो प्लांट्स हेल्थी होने चाहिए, आपके पास जगह कितनी है और आप कितना समय दे सकते हैं। एक कुछ सॉइल मिक्स है कि किस तरह से सॉइल आप ले सकते हैं। अगर किसको फोटो खींचना है तो आप प्लीज खींच लीजिए। इसमें गार्डन सॉइल मतलब नर्सरी से आप लेते हैं, या आपके कंपाउंड में अगर सॉइल है तो वो भी आप ले सकते हैं। वो तीन पार्ट। सैंड, सैंड जो लेना है वो सैंड अधिकतर नदी के किनारे की लेंगे। अगर आपको नहीं मिलती तो कंस्ट्रक्शन की भी चलती है, लेकिन उसको अच्छी तरह से धो के लेना चाहिए, क्योंकि उसमें सॉल्ट्स होते हैं और वो सॉल्ट्स आपके पेड़ को नुकसान पहुंचा सकते हैं। काउ डंक है वो भी अच्छी तरह से ड्राइड काउ डंक होना चाहिए। अगर वो गीला है तो उसमें हीट बहुत ज्यादा होती है और पेड़ को नुकसान पहुंचाता है, इसलिए खास करके लिखा हुआ है कि ड्राइड काउ डंक वो तीन पार्ट लेना है, बोन मील और कंपोस्ट, इस तरह का एक आप सॉइल मिक्स यूज कर सकते हैं। सपुलेंट्स, कैक्टस, एडेनियम, इस प्लांट्स के लिए दूसरा तरह का पॉटिंग मिक्स लगता है, जिसमें गार्डन सॉइल कम होती है और सैंड का भाग जो है वो ज्यादा होता है। जैसे सैंड सैंड चार पार्ट, गार्डन सॉइल वन पार्ट, काउडंक वन पार्ट, बोन मील वन पार्ट, कंपोस्ट वन पार्ट। ये अलग अलग तरह के पॉटिंग मिक्स है, वो मैंने काफी उसमें से आपको बताया है। नीम केक पाउडर जो है वो डाले जाते हैं जिससे फंगल इन्फेक्शन प्लांट्स में न लगे। परलाइट और हॉर्टिकलर चारकोल भी आता है जो पेड़ों के लिए बहुत अच्छा लगता है, जो उसमें गंदगी जो होती है, जो ऑर्डर रहते हैं, गंदी वास होती है, वो निकालने के काम में चारकोल आता है। पेड़ लेके आने के बाद अधिकतर जो अपने घर के पेड़ है, जो इंडोर प्लांट्स है, उसमें बहुत ज्यादा पेस्ट का अटैक नहीं होता, और खास करके अपने यहाँ पे उतना पेस्ट का अटैक नहीं होता। लेकिन हमें एक आदत रखनी चाहिए कि हर हफ्ते हमें पेड़ को देखना है, पेड़ के पत्तों को पलटी करके देखना है कि उसके पीछे कुछ एफिड्स है या मिली बग्स, स्केल्स, स्पाइडर मेट्स, किस तरह के पेस्ट है क्या। अगर है, अगर थोड़ा ही प्रमाण में है तो जल्दी उससे पेड़ को मुक्ति मिल सकती है। आप उसको एक हाथ छोटी सी स्टिक लेके धीरे धीरे उसको निकाल सकते हैं, या अच्छे से अगर आप पानी का शॉवर देंगे तो भी ये पेस्ट निकल जाते हैं। अगर बहुत ज्यादा है तो नीम ऑयल का स्प्रे आप यूज कर सकते हैं।
मार्केट में निमोल स्प्रे अवेलेबल है, उसके ऊपर इंस्ट्रक्शन लिखी रहती है कि आपको किस तरह से उसको यूज करना है, आप उसका यूज कर सकते हैं। या फिर एक लीटर पानी में एक चम्मच निमोल और एक चम्मच डिटर्जेंट, मतलब जो हैंड वॉश के लिए जो यूज करते हैं ना, उसको, कपड़े धोने वाला साबुन नहीं, जो लिक्विड सोप हम यूज करते हैं हाथ धोने के लिए, वो एक चम्मच उसको डाल के अच्छी तरह से हिलाना है, स्प्रे वाटर में उसको डालना और पूरे पेड़ को अच्छी तरह से हर पत्ते के ऊपर ऊपर की तरफ से नीचे की तरफ से अच्छी तरह से स्प्रे करना है। अगर हर हफ्ते आप करेंगे तो अगर पेस्ट उसके ऊपर है तो निकल जाएगा। बाद में बात आती है पेड़ को किस तरह से बढ़ाना, क्योंकि हम जो इंडोर प्लांट्स लगाते हैं उसका मुख्य उद्देश्य है कि वो अच्छे दिखने चाहिए, सुंदर दिखना चाहिए, ये भी उसका उद्देश्य है। तो अगर पेड़ आड़े टेढ़े बढ़ जाते हैं तो अच्छे दिखते नहीं, तो उनको जरूरी है उनका प्रूनिंग करना, उनको काटना। तो जो बहुत ज्यादा ग्रोथ हुई है उसको आप कट करेंगे तो वहां से और दूसरी दो ब्रांचेस निकलती, मतलब एक तरफ से आप कट किए तो दो ब्रांचेस, तो इस तरह से पेड़ भी बूशी हो जाता है। या अलग अलग तरह के आप स्टिक लगा के उसके ऊपर आप पेड़ों को चढ़ा। पेड़ की साफ सफाई, जैसे हमारे लिए नहाना जरूरी है, इसी तरह से पेड़ के लिए भी नहाना बहुत जरूरी है। वो खुद से उठ के तो अभी पेड़ जा नहीं सकते, तो ये काम तो आपको करना होगा। तो किस तरह से करना है, तो एक 8 दिन में 15 दिन में एक बार पेड़ को अच्छे से एक साफ सुथरा कपड़ा जो सॉफ्ट रहे या स्पंज, वो लेके पानी से हर पत्ता आगे पीछे से अच्छी तरह से पोंछना है। अगर वो नहीं हो सकता तो आप कुंडे उठा के आपके पॉट्स उठा के बाथरूम में भी रख सकते हैं और स्प्रे भी कर सकते हैं। इस तरह से उसकी साफ सफाई रखना बहुत जरूरी है। अभी पेड़ को कैसे रखना है, पेड़ तो हम लेके आ गए, अब लगाना किस तरह से। तो समझो अगर आपके घर में हॉल में हाइट बहुत है तो आप किस तरह का पेड़ लगाएंगे कि जो ऊंचा रहे, जब ड्रेसेना की तरह के जो पेड़ होते हैं उस तरह के पेड़ आप रख सकते हैं। अगर हॉल छोटा है तो उसमें अगर बहुत बड़ा पेड़ रखेंगे तो अच्छा नहीं दिखेगा, तो उस वहां पे आपको बूशी जो बहुत ज्यादा उसमें शाखाएं निकली इस तरह का पेड़ रख सकते हैं। आपके पास सोफा है तो साइड टेबल रहता है, साइड टेबल के ऊपर आप पेड़ रख सकते हैं, डिकॉय के ऊपर पेड़ रख सकते हैं। आप जब रखने लगते हैं तो आपको ध्यान में आता है कि हम कहाँ कहाँ पे पेड़ लगा सकते हैं। अलग अलग हाइट के ऊपर शेल्फ लगा के, आजकल डिजाइनर शेल्फ बहुत सारे मिलते हैं, वो लगाकर वहां पे आप ट्रेलिंग होने वाली प्लांट्स, मतलब नीचे की तरफ बढ़ने वाले वाइन जो होते हैं उस तरह के प्लांट्स लगा सकते हैं। एक एक पेड़ भी लगा सकते हैं। अगर बहुत ज्यादा बड़ा पेड़ है जैसे फाइकस जैसा या रबर प्लांट जैसा पेड़ है तो एक भी पेड़ आप रखते हैं तो भी बहुत सुंदर दिखता है। या एक बड़ा पेड़ रखा, उसके बाजू में आजू बाजू में छोटे छोटे कुंडियां रखी, छोटे छोटे पेड़ रखे, कोई मतलब बाजू में बढ़ने वाला है, कुछ ट्रेल होने वाला है, इस तरह से आप अरेंजमेंट करके उसको रख सकते हैं। ट्रे के ऊपर अलग अलग पॉट्स रखे, छोटे छोटे पॉट्स रखे, उस तरह से आप रख सकते हैं। अगर ट्रॉली पे आप रख सकते हैं, अगर घर में ट्रॉली है तो ट्रॉली के ऊपर भी आप ये पॉट्स लगा के बहुत सुंदर अरेंजमेंट कर सकते हैं। ट्रॉली के अगर होगा तो अरेंजमेंट होगी तो आप उसको अलग अलग जगह पे ट्रॉली लेके जाके रख सकते हैं। दूसरा आता है हैंगिंग पॉट्स। हैंगिंग पॉट्स भी आप घर में लगा सकते हैं। बास्केट्स आते हैं बहुत सुंदर तरह के, आजकल तो ऐसे बास्केट से कि एक हैंगिंग पॉट के नीचे दूसरा फिर तीसरा, आपकी जैसे हाइट है घर के उस हिसाब से आप 3-4 ऐसे पेड़ भी लगा सकते हैं हैंगिंग में। इसकी वजह से वर्टिकल जो आपकी स्पेस है वो यूज हो जाती है, वर्टिकल गार्डन आजकल हम समझते हैं, क्योंकि मैंने पहले ही कहा कि अब हम आड़े नहीं खड़े में जिंदा रहते हैं तो स्पेस भी हम वर्टिकल यूज कर सकते हैं। हैंगिंग पॉट्स उस तरह से हम लगा सकते हैं। बोनसाई, नर्सरी में बोनसाई भी मिलते हैं, आप खुद भी करना चाहते हैं तो खुद भी बना के बोनसाई रख सकते हैं। डिश गार्डन रख सकते हैं। डिश गार्डन में एक डिश रहती है और उसके अंदर आप अरेंजमेंट करके पेबल्स है, छोटे छोटे पत्थर है, ये सब लगा के एक सीन क्रिएट कर सकते हैं
और इस तरह से डिश गार्डन बना के आप रख सकते हैं। टेरेरियम है, टेरेरियम मतलब ग्लास होते हैं बड़े बड़े, छोटे भी ले सकते हैं। उसके अंदर जिसको मॉइस्चर अच्छा लगता है और जिसकी ग्रोथ स्लो है, इस तरह के पेड़ लगा के उसमें छोटे छोटे एनिमल्स रख के आप सुंदर एक सीन क्रिएट कर सकते हैं, और कांच हंडी उसको बोलते हैं, उसके अंदर आप पेड़ लगा सकते हैं, तो टेरेरियम कहते हैं। और उसमें पानी डालने की जरूरत नहीं पड़ती, अगर आप एक बार उसको बना लेते हैं तो जैसे वॉटर साइकिल रहते उसी तरह की साइकिल उसके अंदर चलती रहती है, और वही पानी न्यूट्रिएंट्स सब यूज होते रहते हैं और वो सालों साल टेरेरियम चलता रहता है। तो बहुत बड़ा एक सब्जेक्ट है, हर एक के ऊपर एक एक लेक्चर हो सकता है, इतने बड़े ये विषय। मैं सिर्फ इसको छू के जा रही हूँ कि इंडोर्स में आप किस तरह से आप रख सकते हैं। दूसरा कोकेडमा करके भी आजकल चलता है। कोकेडमा मतलब मॉस बॉल, जिसमें पॉट की जरूरत नहीं होती, सॉइल मिक्सचर का एक गेंद बना के उसके अंदर प्लांट लगाते हैं, ऊपर से उसको मॉस से ढक देते हैं, बांध देते हैं और स्ट्रिंग को लगा के उसको लटकाते हैं। आप उसको टेबल टॉप करके भी रख सकते हैं, अलग अलग तरह के कोकेडमा बना के आप स्ट्रिंग गार्डन्स भी बना सकते हैं। अगर आपको कहीं पार्टीशन करना है तो अलग अलग लेवल पर ऐसे कोकेडमा बना के आप एक पार्टीशन भी क्रिएट कर सकते, या लकड़ी का एक स्टैंड बना के उसमें छोटे छोटे पॉट्स में पौधे लगा के भी आप अपने घर को सुंदर बना सकते हैं। आजकल प्लास्टिक की बॉटल्स रहती है बहुत सारी, उसका यूज करके उसका वर्टिकल गार्डन बना के भी आप कर सकते हैं, क्योंकि लॉकडाउन की वजह से तो हम पेड़ लेने के लिए जा नहीं सकते, पॉट लेने के लिए जा नहीं सकते, समय बिताने के लिए एक अच्छा कारण भी। एक कुछ पेड़ों के नाम है, पहले मैंने उल्लेख किया था कि नासा ने एक लिस्ट पब्लिश की थी कि एयर प्यूरिफाइंग इंडोर प्लांट्स कौन कौन से हैं, उनकी एक लिस्ट है। उसमें से पांच प्लांट्स के बारे में मैं आपको बताने वाली हूँ। बहुत सारे प्लांट की लिस्ट है, आप अगर गूगल करते तो आपको लिस्ट मिल जाएगी। तो उसमें से पहला प्लांट है जीजी प्लांट। एक बात उसमें मैं बताना चाहूंगी कि कितने प्लांट एयर प्यूरिफिकेशन के लिए, इंडोर प्यूरिफिकेशन करना है, कितने प्लांट लगाने चाहिए। तो उसमें उन्होंने ऐसा कहा हुआ है कि मीडियम साइज के प्लांट फर्स्ट 100 स्क्वायर फीट पे एक, मतलब आपका घर अगर 800-900 स्क्वायर फीट का है तो 8-9 मीडियम साइज के पौधे आपको लगाने चाहिए, तो उसका जाके कुछ फायदा हो सकता है। अब इसमें जो मैंने प्लांट सिलेक्ट किए वो ऐसे प्लांट है जिनकी कम से कम देखभाल करनी पड़ती है और ज्यादा से ज्यादा आपको आनंद देने वाले है, क्योंकि उनका स्ट्रक्चर बहुत अलग तरह का है, दिखने में वो बहुत सुंदर है। तो उसमें आते पहला जीजी प्लांट। जीजी प्लांट को बहुत कम लाइट में भी वो रह सकता है और मीडियम सनलाइट इनडायरेक्ट में भी वो रह सकता है, लेकिन इसको पानी की जरूरत इसकी बहुत कम है। अगर आप इसको ज्यादा पानी डालते हैं तो 100% इसका मरना तय है। दो हफ्ते में एक बार इस तरह से उसको पानी देना। पानी देने की तरफ देते समय हमें एक बात का ध्यान रखना है, ऊपर की जो मिट्टी की लेयर है उसको अगर हम हाथ से छू के देखेंगे, अगर मिट्टी चिपक जाती है अपने हाथ को तो पानी देने की जरूरत नहीं है। अगर मिट्टी सूखी है, ड्राई है, तो आप उसमें पानी दे सकते हैं या देना चाहिए। ये ब्राइट लाइट में भी बढ़ता है। अभी जो मैं प्लांट्स बताने जा रही हूँ ना, उसमें उसके ऊपर डायरेक्ट सनलाइट कहीं भी नहीं आना चाहिए। अगर डायरेक्ट सनलाइट आता है तो वो प्लांट खराब हो जाता है। ये सब इनडायरेक्ट सनलाइट में बढ़ने वाले पौधे, ये लो मीडियम ब्राइट तीन ही तरह के इसमें रहता है, और इसके पानी की जो जरूरत है बहुत ही कम है, और दिखने में बहुत ही खूबसूरत ऐसा प्लांट है ये। इस तरह से उसमें जो मैंने फोटो में दिखाया उस तरह से वो बढ़ता है, एकदम लश ग्रीन कलर का होता है। उसमें और एक वैरायटी आती है जीजी रेमन करके, जिसमें उसके पत्ते पूरी तरह से ब्लैक होते हैं, वो भी दिखने में काफी सुंदर दिखता है। तो आप अगर घर में अगर बहुत कम लाइट है, ऑफिस के टेबल पे भी आप इसको रख सकते हैं जहाँ पे बहुत कम लाइट है। बाद में आता है फाइकस, या जिसको रबर प्लांट कहा जाता है। इसमें भी बहुत सारी वैरायटीज आती है। ये वेरीगेटेड टाइप का जो फोटो में दिख रहा है वो वेरीगेटेड टाइप का है, एक ग्रीन कलर में आता है और एक बैरगंटी कलर में आता है। ऐसे 3-4 कलर्स में वैरायटीज में ये आते हैं। इसको भी ब्राइट इनडायरेक्ट लाइट बहुत पसंद है, लेकिन इसकी सॉइल जो है वो मॉइस्ट रखना बहुत जरूरी। मॉइस्ट यानी गीली नहीं पूरी तरह से,
मॉइस्ट मतलब उसमें गीला पन आद्रता नमी बनी रहे इतनी ही होनी चाहिए, एकदम ड्राई सॉइल इसको अच्छी नहीं लगती। और ये फूल बहुत बेहतर ढंग से बढ़ता है, फूल अच्छी तरह से बढ़ता है। अगर वो बहुत ज्यादा ऊंचा हो जाता है आप उसको बीच में से काट देंगे और जो कटा हुआ हिस्सा है उसको अगर दूसरे पॉट में लगाते तो उसमें रूट्स निकलते और आपको एक और रबर प्लांट मिल सकता है, आसानी से इसका प्रोपगेशन कर सकते। बाद में फिडर लीफ प्लांट, ये जो प्लांट है ये फाइकस मध्य मतलब वर्ड पिंपल इस जाति के जो इस तरह के जो पेड़ है इसमें इसकी गिनती होती है। इसको भी ब्राइट लाइट बहुत पसंद है, अगर इसके ऊपर सनलाइट आती भी है डायरेक्ट लाइट तो भी कोई उतना नुकसानदायक नहीं है। हॉट ह्यूमिड कंडीशंस इसको बहुत ज्यादा पसंद है और खास करके जहाँ पे आपके घर में ह्यूमिडिटी है, गीलापन है, नमी है दीवारों में, अगर आप इस उस जगह पे इसको लगाते तो ये बहुत अच्छी तरह से काम करता है। अरेका पाम, ये अधिकतर लोगों को ये पेड़ मालूम है, बहुत जगह दिखता है, मतलब इतना अति परिचय तो अवज्ञा ऐसे उसकी तरह हो गई है, क्योंकि आसान है बढ़ने में, एक बार लगाया देखने की जरूरत नहीं। ये भी आप लगा सकते हैं मीडियम लाइट में, ये छोटे से मतलब 1 फीट से लेकर 4 फीट तक का नर्सरी में अवेलेबल होता है, तो आपकी जैसी अवेलेबिलिटी है जगह की जैसे जरूरत है उस तरह से आप इसको रख सकते हैं। अगर छोटा पेड़ है तो आप उसको 1 फीट का है तो आप अपने टेबल पे भी रख सकते हैं, ऑफिस टेबल पे रख सकते हैं, जो स्टूडेंट्स है वो अपने स्टडी टेबल के ऊपर रख सकते हैं। इसमें अगर पानी की कमी हो जाती है, मॉइस्चर इसमें का कम हो जाता है, तो इसके जो पत्ते वो ब्राउन हो जाते हैं, तो हमें समझना चाहिए कि इसमें पानी की कमी। और अगर उसको लाइट ज्यादा हो जाती है तो उसके जो स्टेम्स है वो पीली पड़नी जाती है, तो आप उसकी जगह बदल दीजिए, जहां पर ब्राइट स्पॉट हो वहां पर उसको रख। मॉन्स्टेरा एडॉन्सन करके प्लांट है, बहुत सारे लोग मेरे पास काफी इसके प्लांट्स है, बहुत सारे लोग जब मेरे घर पे आते हैं उसको देखते थे उनके कीड़े ने खाया क्या, तो ऐसे नहीं है, ये डिजाइन इसकी बनी हुई है, यही इसकी खूबसूरती है और इसीलिए इसको रखा जाता है। इंडोर एयर प्यूरिफिकेशन में बहुत अच्छा काम करने वाला ये पौधा है, आप इसको मॉस्टिक पे भी लगा सकते हैं, पॉट पे भी लगा सकते हैं, हैंगिंग में भी लगा सकते, जिस तरह से चाहे आप इसको बड़ा कर सकते। इसको भी मॉइस्ट सॉइल की जरूरत है, अगर पानी की कमी हो जाती है, नमी कम हो जाती है, तो इसके जो लीव्स है वो ब्राउन हो जाते हैं, टिप्स जो इसकी ब्राउन हो जाती है, और मीडियम टू ब्राइट इनडायरेक्ट लाइट इसको बहुत पसंद। अभी पेड़ लगाने हमें तो मैं कुछ पेड़ आपको बताती जो शुरुआत करने वाले है उनको खास करके। एक फोटो में आपको दिख रहा होगा कि पानी के अंदर पेड़ रखा हुआ है, हमें काफी पता है बहुत सारे लोगों को कि मनी प्लांट, हम बहुत सालों साल से हम मनी प्लांट को पानी में रख के बढ़ाते हैं, जिसको आजकल हाइड्रोपोनिक्स कहा जाता है। तो इस तरह से भी आप पौधे आपके घर में बढ़ा सकते हैं, जरूरी नहीं कि आप सॉइल में ही लगाए, सॉइल मिक्स में ही लगाए, पानी में भी आप पौधे बढ़ा सकते हैं। जैसे मनी प्लांट है, फिलोडेंड्रॉन है, ऐसी कुछ वैरायटी है, सिंगोनियम है, ऐसे कुछ प्लांट्स है जो पानी में भी बढ़ते हैं, लेकिन पानी में बढ़ाते समय एक बात का ध्यान रखना है, खास करके 2-2 दिन के बाद आपको पानी बदलना है। अगर आप पेबल्स डालते हैं तो 8 दिन के बाद पेबल्स निकाल के उसको वॉश करके अच्छी तरह से फिर उसको फिल करना चाहिए। स्पाइडर प्लांट, ये भी एयर प्यूरिफिकेशन में काफी काम आता है। अभी मेरे पास मुझे लगता है कि 10 ही मिनट बचे हुए हैं, समय कम है तो मैं जरा फास्ट जाती हूँ। स्पाइडर प्लांट, पोथोस मतलब मनी प्लांट्स के कुछ वैरायटीज है, नियॉन है, इंजॉय पोथोस है, सैटिन पोथोस है, और ये इस तरह से आप स्टैंड पे भी लगा सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत देखते दिखता है, हैंगिंग पे भी यूज कर सकते हैं। स्नेक प्लांट, आजकल इसका बहुत ब्लूम है स्नेक प्लांट का, स्नेक प्लांट 24 घंटे ऑक्सीजन देता है ऐसा प्रचार किया गया है, लेकिन ऐसे कुछ नहीं, कोई प्लांट 24 घंटे ऑक्सीजन देते रहता, लेकिन ये काफी अच्छा काम करता है इंडोर एयर पोल्यूशन कम करने में। आप इसको जरूर लगाइए और प्रोपगेशन करने में भी बहुत ही आसान है इस प्लांट को, और इसकी पानी की जरूरत और लाइट की जरूरत बहुत ही कम है। इसके लिए जिनके पास समय नहीं है, जिनके घरों में लाइट कम आ रही है,
पाणी देणे के लिए समय ने ऐसे लोग इस तरह का प्लांट मतलब एक झीझी प्लांट और ये स्नेक प्लांट जरूर लगाए। फिलोडेंड्रॉन इसमें भी खूब सारी वैरायटीज आती है और बहुत ही सुंदर दिखते हैं पेड़। ड्रेसिना इस तरह से आप विंडो सील पे पेड़ लगा सकते हैं, इसमें एग्लोनिमाज है, फिलोडेंड्रॉन है। एलोकेशिया आपल्याला अळू सगळ्यांना माहिती असतं, अळूच्या जाती मधलेच हे सगळे प्रकार आहेत। एलोकेशिया खूप सुंदर हे वाढतं। एंथुरियम ज्यांना फुलझाडं हवी आहेत ते एंथुरियम लावू शकतात, पण एंथुरियम लावताना एक गोष्ट लक्षात ठेवायला पाहिजे की ह्याला ब्राईट लाईट लागते, ज्यांच्याकडे खूप चांगला सूर्यप्रकाश आहे, चांगला उजेड आहे, त्यांनीच लावाव, नाही तर फक्त पानं वाढतात त्याला काही फुलं येत नाही। आणि वेल ड्रेन्ड सॉइल त्याच्यासाठी लागते। एस्पेरेगस, ब्रोमोलिड्स, बेगोनिया, कॅलेडियम, डम्पकिन हे लावताना एक खास करून काळजी घ्यायला पाहिजे, ज्यांच्या घरामध्ये पेट्स आहेत, पाळीव प्राणी आहेत आणि ज्या खूप कुतूहल आहे अशी मुलं आहेत त्यांनी हे झाड घरात लावू नये, कारण ह्याची पानं जर खाल्ली तर जिभेला सूज येते, काही काळ बोलता येत नाही, आणि म्हणून त्याचं डम्पकिन असं नाव आहे। तर जी ज्या घरामध्ये मुलं आहेत, प्राणी आहेत, त्यांनी खास करून झाडं लावताना पेस्ट साठी कुठली झाडं हानिकारक आहेत ते लक्षात ठेवून त्या प्रकारची झाडं लावायला पाहिजेत। फोन हे झाड, फोन ह्याला मॉइश्चर खूप लागतं, त्यामुळे बाथरूम मध्ये जर तुम्हाला झाड लावायचं असेल तर त्याच्यासाठी सगळ्यात छान झाड म्हणजे हे फोन आहे, पोथोज आहे म्हणजे मनी प्लांट्स आहे, स्पायडर प्लांट आहे, हे तुम्ही बाथरूम मध्ये सुद्धा लावू शकता। क्रोटोन आहे, क्रोटोनला लाईट खूप छान लागतो, ब्राईट लाईट लागते। कोलियसला सुद्धा, मॉन्स्टेरा डेलिसिओसा हे खूप मोठं झाड होतं, त्यामुळे जिथे भरपूर जागा असेल, चांगली जागा असेल तिथे तुम्ही हे लावू शकता घरामध्ये, खास करून हॉलमध्ये। मरांटा, पिलिया, पाम, सिंगोनियम, मगाशी तुम्ही म्हटलं की जर तुम्हाला जर पाण्यामध्ये वाढवायचं असेल तर हे झाड वाढवू शकता तुम्ही सिंगोनियमचं। त्या प्रकारच्या झेब्रिना हे हँगिंग मध्ये खूप छान दिसतात। ऍग्लोनेमा ह्याच्यामध्ये पण खूप साऱ्या व्हरायटीज येतात, ज्याच्यामध्ये पानांवरती वेगवेगळ्या कलरचे पट्टे, टिपके, कॉम्बिनेशन असे अवेलेबल आहेत। पीस लिली, पीस लिली सुद्धा खूप छान काम करतं एअर पोल्युशन वरती, नासाच्या लिस्ट मध्ये ह्याचंही नाव आहे पीस लिलीचं। पण जर तुम्हाला त्याच्यावरती फुलं यायला हवी असतील तर जिथे ब्राईट लाईट आहे तिथे ठेवा, तर फक्त त्यांचं फुला पानांचं सौंदर्य तुम्हाला हवं असेल तर तुम्ही कमी लाईट मध्ये, मीडियम लाईट मध्ये जरी त्याला ठेवलं तरी चालू शकतं। काही सकुलंट्स आहेत, सकुलंट्स म्हणजे ज्याच्या ज्याची फळ आणि पानं फुगीर आहेत, ज्याच्यामध्ये पाणी आहे, अशा तऱ्हेची जी झाडं आहेत ती सकुलंट्स आहेत। त्या सकुलंटचं एक उदाहरण म्हणजे एलोवेरा किंवा कोरफड, आपल्याला सगळ्यांना माहिती आहे, त्याच प्रकारची ही वेगवेगळी झाड आहेत ती तुम्ही लावू शकता। एलोवेरा तुम्ही किचन मध्ये लावा, जळलं भाजलं की पटकन कोरफडीचं जेल काढून लावता येईल। झेड प्लांट फेंगशुई मध्ये उपयोगी असणारा झाड, कॅक्टस ही काही झाड आहेत ती तुम्ही लावू शकता। लहान मुलं असतील तर घरामध्ये कुठली कुठली झाड लावू शकता ह्या प्रकारचं आहे। तर थँक्यू व्हेरी मच की तुम्ही सगळ्यांनी माझं बोलणं खूप शांतपणे ऐकून घेतलं असं मला वाटतं, कारण मला कोणाचेच आवाज येत नाहीये। मॅडम हॅलो, सगळे म्यूट केले सगळ्यांना, त्याच्यामुळे आवाज व्हायचे नाहीये। थँक्यू व्हेरी मच मॅम। एक मिनिट, हा विषय खूप मोठा आहे, थोडक्यात मी तुम्हाला सांगितलंय, जर मला सर 2 मिनिटं देत असाल आणखी, मला एक गोष्ट सांगायची आहे। सगळ्यात महत्वाचं म्हणजे रिचर्ड लुई म्हणून यांनी 2005 पुस्तक लिहिलं होतं, त्या पुस्तकाचं नाव आहे लास्ट चाइल्ड इन द वुड्स असं एक पुस्तक लिहिलं होतं, आणि त्याच्यामध्ये त्यांनी एक फ्रेज वापरली आहे, नेचर डिफिशियंट डिसऑर्डर। हे खास करून त्यांनी मुलांसाठी सांगितले, तुम्ही सकाळी जे स्टुडंट्स आहेत आणि शाळेशी संबंधित तुम्ही सगळी लोक आहात आणि तुमचा स्टुडंटशी आणि पॅरेंटशी खूप संबंध येतो, म्हणून ही मी गोष्ट सांगते। तर ही डिसऑर्डर नाही, त्यांनी एक फ्रेज वापरली आहे की नेचर डिफिशियंट डिसऑर्डर। ह्याच्यामध्ये काय झालं की आजकाल जी शाळेत मुलं आहेत ते एकतर शाळेमध्ये बंद आहेत आणि नंतर आल्यानंतर घरामध्ये बंद आहेत, त्याच्यानंतर येतं त्यांच्याकडे मोबाईल, टीव्ही, नेट, ह्याच्यामध्ये ती आहेत, त्यांना दुसरं काही जगच नाहीये, म्हणजे आपल्याशिवाय आणखी सुद्धा जगामध्ये प्राणी पक्षी
आहेत हे त्यांना फक्त टीव्ही वरती कळतं, जंगल हे त्यांनी टीव्ही मध्ये पाहिलेलं असतं पण प्रत्यक्षात अनुभवलेलं नसतं. त्याच्यामुळे त्यांची जी मानसिक वाढ व्हायला पाहिजे, जी भावनिक वाढ व्हायला पाहिजे, ती तेवढ्या प्रमाणामध्ये होत नाही आणि त्याच्यामुळे त्यांच्यामध्ये पुढे जाऊन आत्मविश्वासाची कमी, एकाग्रतेची कमी ही लक्षणं आपल्याला दिसतात, हिंसक प्रवृत्ती वाढलेल्या दिसतात. आणि त्याच्यामुळे असं त्यांनी म्हटलेलं आहे त्या पुस्तकामध्ये की तुम्ही मुलांना जास्तीत जास्त बाहेर घेऊन जा, पिकनिकला घेऊन जा, डोंगरावरती घेऊन जा, त्यांना जंगल दाखवा, त्यांना झाडं फुलं दाखवा. आणि यांची सुरुवात मला वाटतं इनडोअर प्लांट्सने तुम्ही करू शकता. आपल्याला बागेत तर जाता येत नाही पण बाग तर आपल्या घरात आणता येईल. म्हणजे कुठेतरी तुम्ही मुलांमध्ये हे बी रोजता आणि हळूहळू त्याचं वृक्ष व्हायला वेळ लागणार नाही, मग ती निसर्गाकडे जाते. आत्ता आपल्या मुलांना असं वाटतं की मीच श्रेष्ठ आहे, माझ्याशिवाय जगामध्ये काही नाही. प्रत्यक्षात असं काही नाही, आपण खूप खालच्या प्रमाणावर म्हणजे खालच्या लेवलवरती आहोत असं मला असं वाटतं. कोरोना नंतर आपण मला वाटतं सगळ्यांनी हे मान्य केलं असेल की पशु पक्षी यांना आपली काहीही गरज नाही, खरं म्हणजे माणसाला त्यांची गरज आहे. आणि सहजीवन जर आपल्याला जगायचं असेल तर त्यांच्या बरोबर राहून आपल्याला जगायला पाहिजे आणि ही जाणीव आपल्या मुलांना आपण करून द्यायला पाहिजे. आणि म्हणून मला असं वाटतं की इनडोअर प्लांट्सने तुम्ही नक्की सुरुवात करा. आणि एक छोटासा मी एक तुम्हाला प्रात्यक्षिक दाखवते, तुमच्या प्रत्येकाच्या घरात असा मग असेल, खराब झालेला असेल, नवीन घेऊ नका, किंवा टीपॉट असेल तर ते, किंवा एखादं छोटंसं भांडच असेल, बाऊल असेल, तो घ्या. त्याला होल नाही यामध्ये. आता होल नसताना कशी झाडं तुम्ही वाढवू शकता, तर ह्याच्यामध्ये हे जे पेबल्स मी मागाशी तुम्हाला दाखवले हे पेबल्स तुम्ही त्याच्यामध्ये टाका, एक लेअर बनवा पेबल्सचा आणि त्याच्यावरती सॉइल मिक्स टाकून त्याच्यामध्ये तुम्ही झाड लावा. अशा प्रकारे सुद्धा तुम्ही झाड वाढवू शकता. कारण ह्याला होल नसल्यामुळे आपल्याला टिपॉयवरती ठेवायला काहीच अडचण येत नाही. आणि आत्ता घरच्या घरी तुम्ही हे सगळं करू शकता. आपल्याकडे अधिक तर सगळ्यांकडे मनी प्लांट्स वगैरे असतात, अशा तऱ्हेने हे झाड बघा हे सुंदर अशा तऱ्हेने तुम्ही वाढवू शकता. तर हा आज सगळ्यांना तुम्हाला एक होमवर्क आहे असं मी म्हणेन, कारण आपण मुलांना होमवर्क देतो, स्वतःला होमवर्क करत नाही आपण. हा एक छोटासा होमवर्क माझ्याकडून तुम्हाला. पुन्हा एकदा सगळ्यांचा खूप खूप आभार. थँक्यू व्हेरी मच मॅडम. आय रिक्वेस्ट टू ऑल माय स्टुडंट्स अँड टीचर्स, if anybody wants to ask any questions to our Dr. Mangala Tiwari ma'am, they can raise their hand. Likhitpi, have a question. Likhitpi. Yes, please unmute me. Yes, sir. Aapan bamboo cha jhad pan lavu shakto na gharat. Ho lavu shakto. तुम्हाला लकी बांबू असं म्हणायचं का, म्हणजे फेंगशुई साठी आपण म्हणतो ते म्हणायचं की बांबू, बांबू जो खरोखरचा बांबू आहे, कारण जो लकी बांबू आहे ऍक्च्युली बांबू नाहीये. तो झेब्रिना वगैरेच्या मगाशी मी जे झाड दाखवली तुम्हाला झेब्रिना, त्याच प्रकारातलं ते झाड आहे. पण खरोखरचा बांबू जरी तुम्हाला लावायचा असेल तरी तुम्ही तो लावू शकता. ओके, थँक्यू. थँक्यू. हॅलो ढगे सरांना प्रश्न. ढगे सरांना, ढगे सरांना, ढगे सरांना हे आहे, ढगे सरांना मी हे करतो. वेट का. गुड इव्हनिंग मॅडम. गुड इव्हनिंग. हॅलो, देर इज अनदर मेथड फॉर द इनडोअर गार्डनिंग इज बाय हायड्रोपोनिक्स. हायड्रोपोनिक्स मेथड इज देअर फॉर द हायड्रोपोनिक्स. हायड्रोपोनिक्स पण घेऊ शकतो पण हा पूर्ण एक वेगळा टॉपिक हो जाते, उसके ऊपर पूरा एक लेक्चर बन सकता है. ये जो मैंने हाइड्रोपोनिक्स विदाउट अब्सेंट ऑफ सॉइल ना, विदाउट अब्सेंट. हाइड्रो मींस विद वाटर, तो विदाउट सॉइल यू कैन यूज वाटर एंड न्यूट्रिएंट्स फॉर द हाइड्रोपोनिक्स. सेकंड, जस्ट म्हणजे देर इज ऑल्सो ऍडव्हान्टेज ऑफ दिस इनडोअर गार्डनिंग. जसं मी माझ्या एक नाशिक बेस्ड टीचर आहेत, ते ऍक्च्युली शेतकरी पण आहेत, तर त्यांना त्यांच्या शेतामध्ये ऑलमोस्ट 1 किलो टोमॅटो साठी 400 लिटर पाणी लागतं, बरोबर. पण इनडोअर गार्डनिंग जर आपण जर विचार केला इनडोअर गार्डनिंगचा, तर जवळपास 70 लिटर पाणी फक्त लागतं. सो इट्स ऍक्च्युली व्हेरी ऍडव्हान्टेज ऑफ इनडोअर गार्डनिंग. अँड इन फ्युचर ह्युमन बिंग्स एबल टू ग्रो देअर ओन फूड बाय दिस इनडोअर गार्डनिंग. इनडोअर गार्डनिंग मध्ये तुम्ही टोमॅटोची झाडं आणि भाज्या नाही पिकवू शकत, कारण त्याला ऊन लागतं. मग ते तुम्ही तुमच्या ग्रिल मध्ये, जे आजकाल
काय म्हणतात बॉक्स ग्रिल गार्डनिंग म्हणून एक मी म्हणून मगाशी म्हटलं की चार भिंतीच्या भिंतीमध्ये जी वाढणारी झाड आहे त्याबद्दल आपण आज बोलतोय. ग्रिल मध्ये वाढणारी किंवा वाढू शकणारी झाड हा आपला विषय नाही, पण तुम्ही टेरेस जर असेल तुमची आणि ऊन जर चांगल्या प्रकारचं येत असेल तर त्याच्यामध्ये तुम्ही नक्की भाजीपाला लावू शकता. खूप सारं पीक येणार नाही पण सुरुवात तर होईल आपली कुठेतरी, अगदी थोडीशी एका वेळपुरची ते भाजी आपण पिकवू शकतो त्याच्यामध्ये. तर हा एक वेगळा विषय आहे, तर कधी आपण पुन्हा झूम मिटिंग वरती भेटलो तर नक्की त्याच्यावरती बोलू. पण घरामध्ये इनडोअर मध्ये जे आहेत प्लांट्स ही फक्त शोभेची झाडा प्रकारामध्ये मोडणारी झाड आहे. प्रतिमा मॅडम ना क्वेश्चन्स विचारत आहे. प्रतिमा मॅडम. येस सर. हॅलो मॅम, गुड इव्हनिंग, नाईस टू हिअर यू. खूप छान तुमचं सेशन ऐकून. मॅम, आता फोटोज मध्ये पण मी बघितली, जनरल आपण बघतो की जे पॉट्स आपण वापरतो ते मातीचे असतात, कधी प्लास्टिकचे असतात, कधी काचेचे असतात, कधी सिमेंटचे असतात. तर असं काही स्पेसिफिकेशन आहे का की एखादे पर्टिक्युलर प्रकार वापरल्याने झाडांना चांगली ऊर्जा मिळते किंवा वाढण्यास मदत होते किंवा पर्टिक्युलर प्रकार वापरावेत असं काही आहे का प्रत्येक झाडांना? म्हणजे आता मगाशी मी म्हटलं की टेराकोटाचे पॉट्स किंवा मातीच्या कुंड्या ज्या आहेत ह्या सगळ्यात बेस्ट ऑप्शन आहेत. पण मातीच्या कुंड्यांमध्ये काय होतं की एक तर वजन खूप होतं, आपल्याला जर इनडोअर मध्ये आपण बऱ्याच वेळा कुंड्या इकडून तिकडे हलवतो, पण आपल्याला पाणी घालायचं, बाथरूम मध्ये घेऊन जाणार, आपण वॉश करणार, त्यामुळे थोडस जिकरीचं होतं ते. अशा वेळेला जर आपण प्लास्टिक पॉट्स वापरले ना तर ते जास्त चांगलं होतं. मग मगाशी मी तुम्हाला एक ऑप्शन सांगितला की तुम्ही नर्सरी पॉट मध्ये झाडं लावा आणि नर्सरी पॉट जे आहे ते डेकोरेटिव्ह पॉट्सच्या आतमध्ये टाका. पण डेकोरेटिव्ह पॉट्सच्या आतमध्ये टाकताना खाली पेबल्स ठेवून मग त्याच्यावरती हे नर्सरी पॉट ठेवा. अशा पद्धतीने तुम्ही वाढवू शकता. पण जेव्हा आपण म्हणजे टेराकोटा सोडून दुसरे जेव्हा वापरतो मटेरियल मध्ये तेव्हा पाण्याचं पाणी देताना लक्ष ठेवायला पाहिजे, कारण त्याच्यामध्ये पोरोसिटी नसल्यामुळे पाणी तेवढ्या प्रमाणात आत बाहेर जात जे टेराकोटामध्ये आहे. टेराकोटामध्ये कशी हवाई खेळती राहते त्याच्यामुळे मुळांना एक थंडावा मिळतो, हवा खेळती राहते त्यामुळे त्यांनाही छान वाटतं झाडांना, नाहीतर ते गुदमरतात मुळे. प्लास्टिक वगैरे मध्ये लावल्यानंतर हा प्रॉब्लेम येतो. म्हणून आपण खास करून मगाशी मी सांगितलं की पॉटिंग मिक्स आपण कुठल्या पद्धतीचं वापरतोय त्याच्यावरती सुद्धा बऱ्याच गोष्टी अवलंबून असतात. तेव्हा तुम्ही झाड सिलेक्ट कराल किंवा जेव्हा तुम्ही इनडोअर साठी जाल तेव्हा तुम्ही हे लक्षात घ्यायचं की तुमच्याकडे जागा किती आहे, वेळ किती आहे आणि कशा प्रकारचा उजेड टेम्परेचर ह्युमिडिटी तुमच्या इथे आहे त्यानुसार तुम्ही झाडांचं चयन करा किंवा ती निवडा आणि त्या हिशोबाने त्यांना पाणी. त्याचं फर्न आहे, फर्नला पाणी खूप आवडतं, मॉइश्चर लव्हिंग प्लांट. म्हणून म्हटलं तुम्ही बाथरूम मध्ये ते लावू शकता. आणि जर खूप उन्हाळा असेल तर फर्न वरती मॉस जे येतं ते मॉस ओलं करून जर आपण त्याच्यावरती ठेवलं तर फर्न खूप छान वाढतं, कारण पाणी व्हेपोरेट होत मॉस ते पकडून ठेवत आणि मॉस दिसायलाही छान दिसतं. छोट्या छोट्या काही टिप्स असतात आणि जसं तुम्ही करत जाता ना तसं तुम्हाला एक अंदाज येतो. आता एखादं झाड जर माझ्या घरात छान वाढत असेल तर ते तुमच्या घरात वाढेलच असं नाही, कारण प्रत्येक ठिकाणी त्याचं ऍटमॉस्फिअर बदलतं. आणि दुसरं अशी गोष्ट आहे, मगाशी सांगताना एक राहून गेलं, कारण वेळेचं एक बंधन असतं डोक्यावरती, आता संपेल का संपेल का असं वाटत. तर जेव्हा नर्सरी मधून आपण आपल्या घरी झाड आण म्हणजे नर्सरी मधून आपल्या घरी येणारं झाड आणि आपल्या घरातून नर्सरीमध्ये जाणारं लहान मूल ह्याची जी अवस्था असते सुरुवातीच्या काळात तीच अवस्था त्या झाडाची असते, म्हणजे ते कावरं वावरं होतं, कारण त्याला त्या नर्सरीच्या इन्व्हायरमेंटची सवय आणि त्याला तुम्ही इथे आणलं त्याला एक स्ट्रेस येतो कारण सगळंच बदललंय. त्यामुळे जेव्हा आपण अशी झाडं आणतो ती त्याला 8 ते 10 दिवस आधी सवय होऊ द्यायची आपल्या घरातली आपल्या एन्व्हायरमेंटची आणि मग त्याला रिपॉटिंग करायचं जर गरजेचं असेल तर. बऱ्याच वेळेला आजकाल पॉट्स मध्येच प्लांट्स येतात, मग त्याची घाई करायची गरज नाही की आणलं झाड लगेच लावा, नको. त्याला जरा तुमच्याबरोबर रुळू द्या, तुम्ही त्याच्याबरोबर रुळा, कारण ते झाड जे ना ते जिवंत वस्तू आहे, त्याला सुद्धा कळतं की आपण कुठे वेगळ्या ठिकाणी आलोय काय झालं बाबा ते घाबरत, त्यालाही टेन्शन येतं, त्यामुळे त्याला थोडस एक 8-15 दिवस ते राहिलं की तुम्ही ठरवावं त्याला कुठे ठेवायचं आणि मग गरज असेल तर रिपॉर्टिंग करावं. वारंवार रिपॉर्टिंग करायची काहीच गरज नसते, तुम्ही आणलेली झाडं साधारण 1-2 वर्ष छान वाढतात, त्याच्यानंतर मग तुम्ही रिपॉर्टिंग म्हणजे एक साईज मोठं पॉट घ्यायचं, खूप मोठं पण नाही. थँक्यू व्हेरी मच मॅडम. तुमचं जेवढं तुम्ही नॉलेज द्याल तेवढं कमीच आहे, पण वेळेअभावी आपल्याला थांबावं लागेल. आय रिक्वेस्ट टू अवर प्रिन्सिपल मॅडम डॉक्टर सीमा हर्डीकर मॅडम, प्लीज से फ्यू वर्ड्स.
Thank you, Chaudhary sir. It was wonderful listening to Dr. Mangal Tiwari. I'm sorry, in the beginning I could not talk to you, and I sincerely apologize for, you know, we had to start, you know, a bit late due to our other webinar was going on. They had some technical issues, so that's why we had to, you know, start our webinar a bit late. So I apologize for that. And अच्छी जी लॉन्च डायलॉग है ना जितकी इन्फॉर्मेशन तुम्ही दिली दॅट वॉज रिअली व्हेरी युजफुल. माझं फक्त एक प्रश्न तुम्हाला असा आहे की जसं आपण इनडोर प्लांट्स लावले आणि समटाइम्स वी हॅड टू गो आउट फॉर अ लॉंगर पिरियड 15 दिवसासाठी किंवा 1 month साठी, तर त्याच्यामध्ये व्हॉट केअर शुड बी टेकन फॉर दीज इनडोर प्लांट्स, दिस इज माय वन क्वेश्चन. अँड सेकंड क्वेश्चन इज आपण ते पोर्सलिनचे जे पॉट्स बाजारात मिळतात खूप छान डेकोरेटिव्ह प्लांट्स, तर त्याच्यामध्ये मी मोस्टली बघितलंय आणि मी ते आणते कारण ते छान दिसतात आणि त्याच्यामध्ये तुळस आली की ती तुळस खूप दिवस जगत नाही. एक तर जेव्हा आपण बाहेर जातो तर हा प्रश्न सगळ्यांसमोर येतो की इनडोर प्लांट्स आता मी करायचं काय, कारण आपल्याला ती एवढी जवळीक निर्माण झालेली असते ना की आपल्याला भीती वाटते आता ही माझे झाड मरणार तर काय करायचं. तर एक ऑप्शन त्याच्यात आहे, तुमची छान मैत्रीण असेल तर तुम्ही तिला सांगू शकता की थोडे दिवस माझी झाड तू संभाळ, एक ऑप्शन झालं. दुसरा ऑप्शन असेल तर तुम्ही कोणाला घराची किल्ली देऊ शकत असाल तर द्या, ते झाडाला पाणी घालू शकेल. तिसरा ऑप्शन असा आहे की तुम्ही सगळ्या कुंड्या एकत्र करा, आधी त्याला भरपूर व्यवस्थित पाणी द्या आणि मग त्या एका ठिकाणी ठेवा, वरून प्लास्टिकने त्याला बंद करा, खालपर्यंत रबर बनवा आणि आरामात तुम्ही जाऊ शकता. कारण जेव्हा त्या आपण कुंडीला पाणी दिलेलं आहे त्याच पाण्याचं चक्र फिरत राहत. आजकाल काही बॉटल्स पण अवेलेबल आहेत, त्या तुम्ही त्या कुंडीमध्ये लावून त्याच्यामध्ये पाणी भरून ठेवलं तर थेंब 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 पाणी त्याच्यामध्ये जातं आणि पाणी मिळत राहतं. पण शक्यतो जाताना सगळ्या कुंड्याचा एकत्र केला. सक्युलंट्स आणि कॅक्टस असेल तर त्याला काही प्रश्न पडत नाही कारण त्याला पाण्याची गरजच नसते, उलट ते आनंदात बरं झालं मला पाणी मिळत नाही म्हणून बाकीच्या झाडांना पाणी लागतं. तर हा एक उपाय आहे त्याच्यामध्ये, किंवा बाल्टीमध्ये पाणी घेऊन त्याच्यामध्ये दोऱ्या टाकून एक दोरीच्या टोकत्या पाण्याच्या बाजूमध्ये आणि दुसऱ्या टोकूनच्या कुंडीमध्ये अशा तऱ्हेने तुम्ही त्याला पाणी देऊ शकता. आणि दुसरा प्रश्न असा तुळशीचा, तुळशीचा प्रश्न सगळ्यांनाच आहे की तुळस का मरते. एक तर तुळशीला आपल्याकडे येत असता सगळे पाणी घालतात, हाय तुळशीला जास्त पाण्याची गरज नाही, अति पाण्यामुळे तुळशी मरतात. आणि दुसरी गोष्ट, तुळशीला मातीची कुंडी सगळ्यात बेस्ट ऑप्शन, पण पोर्सुलिन मध्ये ते जे पोरोसिटी जी आहे ती त्याच्यामध्ये नाहीच आहे आणि त्याच्यामुळे तुळस मरत. आणि तुळस जेव्हा वाढते तेव्हा तिला जेव्हा मंजिरा येतात तेव्हाच ती कुरून टाकायच्या मंजिरा, म्हणजे ती फुटत जाते आणि भुशी होतात. थँक्यू सो मच. तर आता म्हणजे नर्सरी मधून जी कुंडी इन शॉर्ट आणलेली ती पण जर त्याच्यात ठेवली तर, कारण मोस्ट ऑफ द पीपल दे आर सेइंग की ते जे पोर्सलिन्स असतं ते खूप हीटेड होऊन जातं, म्हणजे जर बाहेर आपण ठेवली जशी तुळस तर त्याच्यामुळे कदाचित ते मरत, कारण एक्सेस हीट त्याला मिळते त्याच्यामुळे. आणि मातीची जर कुंडी असेल तर ते एरेशन खूप छान होतं आणि त्याच्यामध्ये पोरस असेल. काही गोष्टींना पर्याय नाही आहे, तर तुळस जर वाढवायची असेल तर मातीची कुंडी बेस्ट ऑप्शन. अँड इट वॉज वंडरफुल सेशन. आणि सगळ्यांनी मुलांनी शेवटपर्यंत सगळे आपल्या बरोबर राहिले मुलं, नाही तर युजली यु नो दे गेट बोर्ड अँड जस्ट दे लीव मीटिंग, बट एव्हरीबडी हॅज एन्जॉयड दिस सेशन अँड वी आर लुकिंग फॉरवर्ड टू मेनी मोर सच सेशन्स, कारण हे तर खूप थोडस झालं, एक तासाचाच वेळ होता त्याच्यामध्ये. अँड आय कॅन सी की तुमच्याकडे इतकं वास्ट नॉलेज आहे याचं आणि इतकं सारं मटेरियल आहे की तुम्ही म्हणजे आपण अशा अनेक मीटिंग्स केल्या तरी तुम्ही यू कॅन स्पीक ऑन दॅट. And please convey my regards to Dr. S.K. Tiwari. Tencha barbar aami khub chan. Yeah. Hello. Namaskar. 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 Tumcha doni madam cha madhe kodi yaayana to manje doghai agdi husband and wife equally dedicated hai. Yes. Mala asa vatta agdi plant sathi aami khub chan project happy surrounding kela hota saran barobar ani amche plants pan je aapla ajun te baki hai. तर मी आता प्रयत्न करीन की आता लॉकडाऊन मध्ये सगळ्यांना तसं झालेलं आहे आणि टीव्हीवर वगैरे खूप दाखवत ते नेचरच्या सगळे लोक खूप जवळजवळ चालायला लागले, तर आय विल यु नो टेक मॅनेजमेंट परमिशन की आपलं जे प्रोजेक्ट थोडस राहिलंय झाडं लावायचे त्या सोसायटीज मध्ये
सो डेफिनेटली हे सगळं संपल्यावर आपण ते एक डेफिनेटली इनिशिएट करू आणि ते पूर्ण करू. खूप सारे रोटेरियन्स मीटिंगला जॉईन झाले आणि अनेक लोकांना डॉक्टर तिवारी म्हणून आम्ही भेटलेलो आहात, तर तेही कदाचित असतील, तर सगळ्यांचं खूप आज याच्यामध्ये स्वागत आणि आभार की तुम्ही लोक सगळे या प्रोग्रामशी जुळले. नाव थँक्यू सो मच. आता पुढे कधी पण आम्हाला जर असं मार्गदर्शन हवं असेल तर आम्ही तुम्हाला नक्कीच बोलवू. थँक्यू सो मच फॉर जॉईनिंग टुडे अँड अड्रेसिंग अवर स्टुडंट्स. थँक्स अ लॉट. थँक्यू मॅडम. सागर सर. ओके, धन्यवाद मॅडम पुन्हा एकदा. आज अनलॉक लॉकडाऊनचा 6वा दिवस होता आणि आज आपल्यासोबत डॉक्टर मंगला तिवारी मॅडम, ज्यांनी खूप चांगल्या प्रकारे आपल्याला इनडोअर गार्डनच्या विषयी चांगल्या प्रकारे मार्गदर्शन केलं. नक्कीच या लॉकडाऊनच्या काळामध्ये आपल्याला हे काही पुढे राहिलेले काही दिवस आहेत लॉकडाऊनचे, त्यामध्ये नक्कीच आपल्याला चांगली संधी मिळाली की आपण आपल्या घरी चांगल्या प्रकारे आपलं जे गार्डन आहे इनडोअर ते चांगल्या प्रकारे सजवू शकतो. सो पुन्हा एकदा धन्यवाद तिवारी मॅडम आणि तसेच इतर सर्व मान्यवर आज आपल्या इथे झूमवरती आणि एफ बी वरून जे सगळे आपल्यासोबत जोडले होते त्यांचाही सर्वांचा मनपूर्वक आभार. आणि आजचा हा वेबिनार इथे संपला असं मी आपल्या प्राचार्य मॅडम यांच्या